मैच बॉक्स हेलीकॉप्टर। गाइस आपने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स देखे होंगे, लेकिन आपने अब से पहले ऐसा एक्सपेरिमेंट कभी नहीं देखा होगा कि आप घर बैठे मैच बॉक्स से कोई हेलीकॉप्टर भी बना सकते हैं। इस एक्सपेरिमेंट को किया है सतीश टेक यूट्यूब चैनल ने, जो कि अपने चैनल पर बहुत सारी मैच बॉक्स से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हैं। इन्होंने इस एक्सपेरिमेंट को करने के लिए सबसे पहले एक नॉर्मली माचिस का बॉक्स लिया और उसके ऊपर 4 तीलियां ग्लू गन से कुछ इस तरह से चिपका दी, और फिर इन्होंने एक बैटरी और पीसीबी को इस माचिस बॉक्स के अंदर सही से फिट कर रख दिया। उसके बाद इसके ऊपर एक छोटी सी मोटर लगाकर इसे बंद कर दिया और फिर इसके ऊपर एक फैन भी लगा दिया गया, और जब इस मोटर को ऑन करके रखा गया तो ये मैच बॉक्स से बना हुआ हेलीकॉप्टर हवा में उड़ता भी है।